LG front loading washing machine model model F4J7 F4J7THP2S। पावर ऑन किया एकदम। ये डोर लॉक है, जो डोर लॉक नहीं हो रहा इसमें डोर स्विच का प्रॉब्लम है। हम स्टार्ट करेंगे। हमने स्टार्ट किया, अब इसमें आवाज आएगा कट कट। इसमें एरर दिखा रहा है, dE2 एरर। इसका मतलब डोर स्विच खराब है। अभी हम इसका डोर स्विच चेंज करेंगे। ये डोर स्विच था, अभी हम ये डोर स्विच लगा रहे इसको, अभी हम चालू करके चेक करेंगे। हमने इसका अभी डोर स्विच चेंज कर दिया है। अभी हम इसको आवाज़, अभी हम पावर दबाएंगे। ये वायर लगाओ पहले। पावर दबाया, अभी हम स्टार्ट करेंगे। तुम्हारा साइड में तुम्हारा रिकॉर्डिंग का है काम छोड़ के है रिकॉर्डिंग। हो गया ना? 2 मिनट रुकना। देख सकते हैं डोर स्विच चेंज करने के बाद इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अभी मशीन पानी लेगा, वॉश होगा, सब चीज़ कंप्लीट हो जाएगा। तो ये है इसका डोर स्विच जो हमने चेंज कर दिया। अभी वो एरर नहीं है आ रहा। और आपको मेरा वीडियो देख के कुछ सीखे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।